ये 3 जानवर तुम्हें हैरान कर देंगे। नंबर 1, कंगारू कभी भी पीछे की तरफ नहीं चल सकता क्योंकि उसकी लंबी पूंछ और ताकतवर पैर उसे आगे बढ़ाने में मदद करते हैं। नंबर 2, पोलर बियर की स्किन सफेद नहीं काली होती है क्योंकि उसके सफेद बाल सिर्फ बर्फ में छुपने में मदद करते हैं। और नंबर 3, ये आपको हैरान कर देगी। देखो, ये है डॉल्फिन। डॉल्फिन एक आंख खुलकर सोती है ताकि सोते वक्त भी खतरे पर नजर रख सके। अगर इस वीडियो से आपको थोड़ी भी नॉलेज हुई हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना।